हेलो ख्वातीन, आज हम पीसीओएस यानी पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम पर बात करेंगे। ये एक आम हार्मोनल आर्जा है जो ख्वातीन की जिंदगियों पर असरअंदाज होता है, लेकिन आप जानिए इसे रेगुलेट करने का एक कुदरती तरीका कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट के जरिए। पीसीओएस की अलामात में माहवारी की बेकादगी, चेहरे पर दाने, वजन बढ़ना और बांझपन शामिल है। प्रेक्टिक, लेकिन फिक्र ना करें, कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट रीढ़ की हड्डी को सीधा करने और एसाबी निजाम के काम को बेहतर बनाने पर तवज्जो मरकूज करती है। ये तनाव को कम करने, फर्टिलिटी को बढ़ाने और वजन को रेगुलेट करने में मदद कर सकती है। एडजस्टमेंट मेटाबॉलिज्म को बढ़ा सकती है और आपके जिस्म का वजन बरकरार रखने में मदद कर सकती है। ब्रेक टाइम 9.55। बहुत सी खवातीन ने कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट हासिल करने के बाद अपनी पीसीओएस की अलामात में नुमायां बेहतरी की इतला दी है। खवातीन, अगर आप परेशान हैं तो कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट को आजमाने पर गौर करें। ये आपके जिस्म को मौसर तरीके से रेगुलेट करने का एक कुदरती तरीका है। याद रखें, कोई भी नया इलाज शुरू करने से पहले हमेशा किसी सेहत की देखभाल करने वाले पेशावर से रजू करें। ब्रेक टाइम देखने ही कीजिए। देखने के लिए शुक्रिया। अगर आपको ये वीडियो मददगार लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ब्रेक ने पीन उठी हाँ पे, और इस वीडियो को किसी ऐसे शख्स के साथ शेयर करना ना भूलें जिसे इससे फायदा हो सकता है। ब्रेक टाइम, अपना ख्याल रखें और अगली बार मिलेंगे। तो रियाज कायरोप्रैक्टर, लाहौर 0334 08 008 405।